नमस्कार, प्रणाम। अपना पंचन के स्वागत है मेरे नए ब्लॉग में। क्योंकि हम बहुत दिन से सोचते रहे कुछ नया एडवेंचर करें। बारिश मौसम आ गया था। हालांकि वीडियो बनावे के नहीं था, अपने घूमने की इच्छा थी, लेकिन हम आप झक्क लाइट कहीं कि तुम वीडियो बनाया करो, देखने के तुम्हें यही तरीका है। बस उनके कहे पर यह जबलपुर आए हम, भेड़ा घाट से लिया आज अपना पंचन मेरे साथ घूमी, इंजॉय करी। बारिश मौसम में बहुत तगड़ा व्यू आवत है। चली थी आज दिखाई थी अपना पंचन का भेड़ा घाट जबलपुर के। बने रही ब्लॉग में। ई रिक्शा का गाड़ी भेड़ा घाट सेरा लोग पहुँच गए भेड़ा घाट के धुआंधार। वही करें ना, भीड़ इतनी थी ट्रैफिक के कारण। मार्केट चलो सीधा वाटरफॉल का दर्शन करवाता हूँ। हम तो कही थे जी मध्य प्रदेश में रहते हैं, उनका सफ़ेद शेर देखा एक बेरी रीवा जाए चाहिए। वाटरफॉल सबसे तगड़ा देखे गया बेबी कम टू जबलपुर भेड़ा घाट। धीरू भाई बहुत याद आ बल्ला की, पिछली बार आयरन साथ हम की बार नहीं आया था। जब ज़्यादा टाइम हो तब अच्छा लिफ्टअप की सुविधा है भाई, इधर रोड हाथ ना चले लिफ्टअप चढ़ सकते हैं क्या आराम से। रुपया बांध बस गया हो गया। और हमार बघेली से ना देखा दादू रे जैया रुपया ही तो नाने के बेरी जरूर लियो बैठी। भेड़ा घाट के दर्शन तुम्हारा चेहरा तुमको करवाएगा, और झक्क लाइट तुमको भी करवाऊंगा अगर तुम वीडियो देख रही हो तो। माने चक्कर में व्लॉगिंग फिर से स्टार्ट करना पड़ रहा है, कोई बात नहीं, मज़ा आ रहा है। कम तुम इस बहाने मैं तो खुद देख लूँगा, सभी लोग देख लें मेरे बहाने। शेरा लोग बाबा बहुत जल्द दर्शन कराए थे घाट तुम्हारी के लिए। शेरा लोग बाबा बहुत जल्द दर्शन कराए थे घाट तुम्हारी। आम सूचना धुआंधार के पास जाने पर प्रतिबंध किया गया है, वहाँ आपकी जान के खतरा हो सकता है। प्रतिबंध क्षेत्र के पास जाने पर घटना स्वयं जिम्मेदार हुई तो जिन्नी पूरी रेखा जाई तो खुदा जिम्मेदार हुई। ये शेरा लोग शिट मैन। दोस्तों जैसे पिछली बार देख के सोच के आए थे, पैसे कुछ हुआ नहीं। इसी को साथ बोलते हैं एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी। एक्सपेक्टेशन कुछ और नहीं, रियलिटी क्या है। आई होप थोड़ा बहुत आप लोग की वीडियो अच्छी नहीं हो। चलिए दिखाते हैं हम आपको कुछ आप देने से कुछ नहीं खाया भेड़ा घाट के चक्कर में जब भेड़ा घाट आ रहा है। चलिए एक और जगह ट्राई करते हैं, कुछ अच्छा शायद व्यू मिल जाए। वो वहाँ पास है, बाकी एक्सपेक्टेशन कुछ निशानी नहीं है। बाकी देखते हैं वहाँ क्या तो। पिछले बार हम दिल्ली से आ रहे हैं, जब हम धीरू आ रहे हैं बिना बारिश मौसम में इतना अच्छा व्यू रहा सब, लेकिन सबको पसंद आ रहा हो व्यू। लेकिन ये जानी बारिश के मौसम में इतना घटिया व्यू एक्सपेक्ट कब नहीं कर रहे हैं ये चीज़ हम। कितनी दूर मतलब वही गया प्रहायदा नारा गोली मैं डैड की बहुत खड़े पड़ी। ये है कुछ व्यू दिखाए नहीं ठिल्ले भाई ने। दोस्तों शायद यहाँ से कुछ कंटेंट हमारे साथ पीछे
पिछली बार हम लोग वहाँ नाव से घूमने आए थे। ये यहाँ ऊपर से व्यू है, कुछ तो दिखा। चला पैसा वसूल है।